तो आप मयूर चंद्रिका भस्म ले लें और बराबर मात्रा में पिप्पली का चूर्ण मिला दें और इसे शहद के साथ में सेवन करें। इसकी मात्रा लगभग आधा ग्राम होगी। दोनों का जो मिश्रण तैयार होगा उसका आधा ग्राम की मात्रा में शहद मिक्स कर लें। उसमें आधा ग्राम शहद नहीं, औषधि आधा ग्राम। कई बार लोग प्रश्न करते हैं ऐसा, तो ये जो मयूर चंद्रिका भस्म और पिप्पली का चूर्ण है, जिसका जो मिश्रण तैयार हुआ वो औषधि आधा ग्राम और उसमें शहद मिला करके उंगली से मिला दें और उसे धीरे धीरे करके चाटें। इससे श्वास, खांसी और हिचकी ये तीनों में लाभ मिलता है। दूसरी औषधि मैं बता देता हूँ।